नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सभी। और आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पर माय प्रेगनेंसी एक्सपीरियंस। तो जैसे कि आप सभी को पता है, इस चैनल पर मैं अपने प्रेगनेंसी से रिलेटेड जो भी एक्सपीरियंस है वो शेयर करती हूँ। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आज के टॉपिक से। तो आज का जो टॉपिक है उस टॉपिक पे मैंने 2 से 3 वीडियोस पहले से ही बनाई हुई हैं, पर आपके बहुत सारे क्वेश्चंस उस पर भी आ रहे थे, तो इसलिए मैं सोचा एक और वीडियो मैं बना दूँ। तो अर्ली प्रेगनेंसी जो अल्ट्रासाउंड होता है उसके ऊपर मैं आज बात करने वाली हूँ। तो मैंने अपने एक्सपीरियंस के मुताबिक ये बताया था कि पहले मेरा 5 वीक में अल्ट्रासाउंड हुआ था। डॉक्टर ने मेरा अल्ट्रासाउंड किया था 5 वीक में। उसमें बेबी की जो हार्ट बीट है वो नहीं दिखी थी। तो उस टाइम पे मैं यार मैं क्या, कोई भी घबरा जाएगा, क्योंकि बच्चा किसे नहीं चाहिए होता है और हेल्दी प्रेगनेंसी का सपना हर एक लड़की का, मतलब हर एक पेरेंट का होता है। तो वहाँ पर मैं बहुत घबरा गई थी। उन्होंने बोला था कि 5 वीक तक आ जाती है, किसी किसी केस में 5 वीक में आ जाती है। तो उन्होंने मुझे 2 वीक तक ठहरने को बोला था। उन्होंने कहा था 8 वीक में हम आपका फिर से अल्ट्रासाउंड करेंगे, अगर 8 वीक तक नहीं आएगी तो फिर कुछ सोचना पड़ेगा। तो वहाँ पर ये सोचना पड़ेगा या फिर अबॉर्शन कर देंगे, ये चीज़ें सुन करके अच्छे से अच्छा इंसान घबरा जाता है। तो हम तो फिर भी एक नन्ही सी लाइफ को अपने अंदर लेके चल रहे होते हैं उस टाइम पर, तो घबराना तो लाजमी है। तो वहाँ पर मैं घर चली गई थी। 2 वीक्स जैसे तैसे करके हमने काटे हैं। फिर जाके हम 2 वीक्स के बाद, मतलब 8 वीक जब मेरा पूरा होने वाला था, उस टाइम पर हम गए थे। बस मन में 2 हफ्ते से मेरे यही चल रहा था कि बस भगवान कुछ कर दो, कुछ चमत्कार कर दो प्लीज़, क्योंकि एक और झटका सहने की मुझ में हिम्मत नहीं थी। क्योंकि पहला केस भी मेरा 8th मंथ प्रीमेच्योर बेबी का हुआ था, तो वो सक्सेसफुल नहीं था। इसीलिए ये मेरी सेकंड प्रेगनेंसी थी जिसमें 5th वीक में हार्ट बीट नहीं आई थी। तो आप समझ सकते हैं कि जिसके साथ पहला केस ऐसा हुआ हो, उसका दूसरा भी अगर डॉक्टर ऐसा बोल दे तो मतलब जीते जी इंसान ख़त्म हो जाता है वहीं पर। तो कुछ कैसे भी हिम्मत करके हम लोग 8th वीक के लास्ट में गए थे। वहाँ पर डॉक्टर ने जब अल्ट्रासाउंड किया, मैं कंटिन्यूस ऐसे मन में सोच रही थी, भगवान कुछ करो वरना मैं कहीं, मतलब आप समझ सकते हैं, मैं बोलना भी नहीं चाहती हूँ उस चीज़ को। तो जब डॉक्टर अल्ट्रासाउंड कर रही थी वो बिल्कुल चुप थी, चुपचाप से, ना ही कोई उनके मुंह पे स्माइल थी ना कुछ था। ऊपर से मुझे और टेंशन हो रही थी। और ऐसे में कोई कोई होता है कि चुप रहता है, कोई कोई लेडी होती है चुप रहती है, चुपचाप देखती है कि डॉक्टर क्या कहेंगे। पर मेरे में इतनी वो नहीं होती है, मैं एकदम क्वेश्चंस पूछने लग जाती हूँ। क्या हुआ डॉक्टर, बताओ ना क्या हुआ, हार्ट बीट आई कि नहीं, बेबी ठीक है कि नहीं। मैंने 5-6 क्वेश्चंस एकदम उन पर दाग दिए। उन्होंने सिर्फ स्माइल करके एक ही चीज़ बोली, सब कुछ ठीक है, आप रिलैक्स रहो। तो जब उन्होंने ये बोला कि सब कुछ ठीक है, तो इसका मतलब सीधा सीधा यही था कि हार्ट बीट आ चुकी है। तो उस टाइम पे मेरा थोड़ा मतलब रिलैक्स फील हुआ कि चलो यार, कम से कम भगवान ने यहाँ पे सुन ली। पर अभी सफ़र शुरू ही हुआ था। 8 वीक में हार्ट बीट आ गई थी। और मुझे ऐसे क्वेश्चन पूछते हैं मेरे कुछ दोस्त लोग कि 10th वीक में हार्ट बीट ना आए तो क्या करें। तो मैं, देखिए, यहाँ पर मैं अपना एक्सपीरियंस शेयर करती हूँ आप सभी के साथ, ताकि आप सबको थोड़ा सा रिलैक्स मिले। 10th वीक तक मुझे नहीं पता कि अगर हार्ट बीट ना आए तो क्या करना चाहिए। वैसे तो आजकल हम सभी लोग इतने समझदार हैं कि अपने गाइनों के हिसाब से चलते हैं, जो हमारी डॉक्टर हमें सजेस्ट करती है हमें वही करना चाहिए। जैसे कि मेरी डॉक्टर ने मुझे 8th वीक तक रुकने के लिए बोला था, हम रुके थे, उसमें अच्छा रिजल्ट आया। तो उसके बाद तो प्रेगनेंसी में उतार चढ़ाव आते ही रहते हैं, पर मेन चीज़ थी हार्ट बीट की, वो आ चुकी थी। 10th वीक में अगर ना आए तो उसका मुझे कोई आइडिया नहीं है, सॉरी। तो मैं यही इस वीडियो के थ्रू क्लियर करना चाहती थी कि अगर 8th वीक के बाद 9th वीक में या 10th वीक में ना हार्ट बीट आए तो डॉक्टर जो कहे आपको वही करना चाहिए, क्योंकि उस टाइम पर डॉक्टर ही ऐसी होती हैं जो आपको बिल्कुल सही सलाह दे सकती हैं। तो आई होप मेरी इस छोटी सी वीडियो में आपकी जो मन में जो क्वेश्चंस उठ रहे थे वो थोड़े से शांत हुए होंगे। बस मैं यही भगवान से प्रेयर करूँगी कि आपकी प्रेगनेंसी हेल्दी हो, आपको अच्छा सा स्वस्थ सा बेबी हो, चाहे वो बेबी बॉय हो या गर्ल हो, बस हेल्दी हो। तो अपना ध्यान रखिएगा। मैं चलती हूँ। लाइक ज़रूर कीजिएगा और सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो भी कर लीजिएगा।